नमस्कार जी। पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये अपने 3 HP मक्का ग्राइंडर है, पूरी तरह से रेडी है, ऑर्डर के लिए पैक हो रहा है। ये इसका पूरा सामान है। ये मोटर रेल है, पुली है, टैंक है, पाइप है, ये पाइप है, प्लास्टिक पाइप है, पैकिंग है, बेल्ट है, वापर है। ये सारा सामान इसी के साथ में है। ये पूरी तरह से रेडी है, ऑर्डर के लिए पैक हो रहा है। ये ऑर्डर करना हो या और अधिक जानकारी लेना हो तो हमारे स्क्रीन पर जो नंबर है आप उन पर संपर्क कीजिए, आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।